नमस्कार। क्योंकि अभी तो मैंने पहली सांस भी नहीं ली थी और उसकी धड़कनें तेज हो चुकी थी। मेरी पहली किलकारी सुनते ही पूरे अस्पताल में मिठाई बच चुकी थी। याद नहीं मुझे कि पहले किसकी गोद में गिरा था, पर शायद उसी का हाथ था जो पहली बार मेरे सर पे फिरा था। हाँ, खाने के वादे थे हमारे घर में, फिर भी खिलौने सजा रखे थे। अपने सपने बीच में छोड़कर मेरे लिए एफडी में पैसे बचा रखे थे। आखिर कौन था वो आदमी? क्योंकि लफ्ज़ों की दुनिया से तो अब तक मैं अनजान था, मगर न काम, न दुनिया, न दोस्त, बस मेरा हंसता चेहरा ही उसकी असली जान था। दिन भर धूप में तपता रहता, मिट्टी में बदन भिगोता रहता, लेकिन घर आते ही सब छोड़ छाड़ कर कभी मुझे हवा में उछालता, कभी हाथी, कभी घोड़ा बनकर मुझे सीने से लगाता रहता। वह खुद अनपढ़ गंवार रह गया था शायद, पर मुझे पढ़ा रहा था। पैरों में मेरे छाले न पड़ जाए इसलिए कंधे पर बैठाकर स्कूल ले जाया करता था। आखिर कौन था वह जो अपने हिस्से की रोटी मुझे खिला देता और खुद भूखे पेट सो जाता था? खुद फटे पुराने कपड़े पहन लेता, पर हर दिवाली पर मुझे नए कपड़े पहनाता था। एक छोटे से घर का किराएदार था, 4 लोगों के परिवार का बस वही एक सहारा था। माँ की दवाई, बहन की शादी और मेरी हर खुशी के लिए किसी और के सामने हाथ फैलाए, सर झुकाए किस्मत का मारा था। आखिर कौन था वह जिसे बुखार तो आता था लेकिन गोली नहीं लेता था, दर्द तो होता था लेकिन बांट नहीं पाता था, और शायद आंसू आता था उसकी प्यारी सी आंखों में लेकिन कभी रो नहीं पाता था। आखिर कौन था वह जो मेरे जवानी के साथ खुद बुरा हो रहा था? दर्द ने उसके पैरों को जकड़ रखा था पर मेरे लिए भाग रहा था। जवानी मुझ पे चढ़ती गई, बाल उसके सफ़ेद होने लगे। अब तक जो मेरी आंखों के साथी थे वो सच उसकी आंखों से रोने लगे। घुटनों से लेकर चलने तक का सफ़र मैंने उसके साथ तय किया था, पर जवानी अब मुझे दौड़ने के लिए कह रही थी और वो मेरे साथ दौड़ नहीं सकता था। इसलिए अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए मैं इतना नीच बन चुका था कि उसे बीच राह में बेहाल बेसहारा गिरता हुआ छोड़ देना चाहता था। आखिर भूल जो गया था कौन था वह, क्योंकि पैसे जो कमाने लगा था तो उसकी हर नसीहत मुझे गुस्सा दिलाती थी। और बेटा, सब ठीक तो है ना? उसकी हमदर्दी मानो मेरे सीने में आग लगाती थी। वक्त ने करवट बदली। अब तक मैं किसी का बेटा था, अब मैं भी वही आदमी बन चुका था। वही सपने, वही ख्वाहिशें, वही छोटा सा चेहरा मेरा खुदा बन चुका था। इससे पहले कि मैं अपनी गलतियों का बोझ हल्का कर पाता, वक्त ने फिर एक बार अपनी ताकत दिखाई ताकि वही वक्त मुझ पर हंस पाता। अगली सुबह मेरे माथे के सबसे मजबूत छत का सड़कपना खाक बन चुका था, क्योंकि वो मेरा बाप था जो आज राख बन चुका था। धन्यवाद।